Hi everyone. So welcome to the new batch, which is called Skill Builder Batch, right? So the target or the approach should be like this, that we will start with the very basic things, right? So if you are weak in math, okay, or you are a non-engineering student, right? In both cases, you can follow this batch, right? So it will be available on YouTube in the recording mode every day, 9 p.m., okay? So 6 days a week, and one day we will have a live discussion about doubts and other things also. Correct. Okay. So in this session, we will talk about CAT and the quantitative part in that, right? So we'll talk about the syllabus, we'll talk about the level of difficulty, weightage, right? And we'll do some basic questions also. All right. Two questions basically, right? And I mean, that gives an idea that how a CAT question would be, right? I mean, I will give you questions which are actually can be solved using logic. So you don't need to do anything about that conceptually, right? I mean, abhi aapne kuch padha nahi hai. So obviously concepts utne strong nahi honge, correct? But obviously yahan par hum wahi questions karenge jo logic se kar sakte hain, right? Alright, chaliye. So this is about me. I have 18 plus years of experience in teaching LRDI and QA. I am academic head at an academy CAT, ex-academic head of CL, 100 percentile in CAT, 17 time CAT taker. Okay. And this is my Telegram channel. Link is given below. So you can join on this and we'll have discussion on that. Correct. Chaliye. So what is QA? Quantitative ability. So as everybody knows that there are three sections in CAT, right? One is QA, one is LRDI, one is English. So from many years, the order of the section is that first you get English, VARC, right? And then second is LRDI, and the third section is QA. So by the time you get to quantitative ability part, you're already exhausted, right? So that is why, based on level of difficulty, right, it might be very tricky, right? And especially when you talk about CAT questions in quantitative ability, right? So it can be quite tricky, it can be quite tough, right? Not all the questions, but yeah, definitely some of them can be tricky, correct? Okay, so one point to be noticed here is this is quantitative ability, right? It's not math, all right? I mean, for CAT when you talk about, so most of the questions will be on logic based or basic quantitative things, right? The topics where you talk about, except one or two topics in algebra and permutation combination, right? Although those all, some of them also can be solved using logic also, correct? I mean, the logic is something which is very important in CAT, right? So logic is important in itself in the section also, right? In QA also, right? In VARC also. So that should be a thing you should watch out for, right? Okay. So quant padhenge, it's not math, hai na? Wo higher math vagera kuch nahi aayega. Those who knows about CAT syllabus, unko idea hoga definitely. But jinko nahi pata hai, so I'm giving an idea that ki hum logic wale quant pe zyada focus karenge, right? Basics and all concepts, correct? Chaliye, so if you talk about syllabus, first of all, hai na? Syllabus ke agar main baat karta hu, there are 5 modules. First is arithmetic, right? Second is numbers, third is algebra, fourth is geometry and mensuration, and fifth is modern math, right? So we'll talk about this in detail also, right? Now, when you talk about weightage wise, right, over the years, when you talk about CAT, I mean, bahut purani baat bhi kar loge. So weightage varied, right, over the years, right? Arithmetic, earlier, it used to be very less questions, right? But abhi kaafi aate hain, pichle 5-6 saalon se, right? Numbers, ज़्यादा आता था पहले, अभी कम आ गया है, है ना? तो 2006 में I can remember कि as far as 7 questions were from numbers, right? Okay. So as of now, arithmetic is important, right? Numbers we will get but 1 or 2 questions, right? Algebra again, right? This is again important topic. So from many years, in fact पहले भी algebra का weightage हमेशा से अच्छा रहा है, right? So I mean this is the segment you should watch out for, or he conceptually bhi sabse strong hai, right? Algebra naam se bhi dar lagta hai, correct?
तो वो चीज ध्यान रखनी पड़ती है हम लोगों को, करेक्ट? सो इस पे फोकस करेंगे, राइट? सो कलेक्टिवली व्हेन यू टॉक अबाउट अर्थमेटिक एंड अलजेब्रा मिलाकर आपका 2/3 पेपर कवर हो जाता है, 60-70% पेपर हमारा इसी में से हो जाएगा, ठीक है? एंड देन वन और टू क्वेश्चंस फ्रॉम ज्योमेट्री एंड मेंसुरेशन एंड मॉडर्न मैथ्स, बेसिकली परमुटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी विल टॉक अबाउट, उसके एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी, है ना? इस साल जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन का एक क्वेश्चन आया था एंड दैट वाज अ गुड क्वेश्चन, करेक्ट, अक्रॉस द सेक्शंस। सो ये एक ब्रॉड कैटेगरी है। लेवल ऑफ डिफिकल्टी इफ यू टॉक अबाउट अक्रॉस द सेक्शन तो मोर और लेस मॉडरेट रहेगा, इजी टू मॉडरेट, है ना? एल्जेब्रा में समटाइम्स इट्स पॉसिबल कि कुछ टफ क्वेश्चन आ जाते हैं, राइट? नंबर्स में आ जाते हैं, मतलब वो डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स में डिफरेंट डिफरेंट आस्पेक्ट रहता है। अर्थमेटिक के क्वेश्चन जनरली मीडियम लेवल के होते हैं, नॉट वेरी टफ, राइट? द ओनली थिंग इज लैंग्वेज ज्यादा होती है, आई मीन सो 3, 4, 5 लाइन का क्वेश्चन होगा, है ना? नंबर्स के, एल्जेब्रा के माइट भी ये भी सकता है कि यही लाइन का क्वेश्चन हो, है ना? सो पढ़ना आसान हो जाता है एंड इफ यू नो द कॉन्सेप्ट यू कैन डेफिनेटली सॉल्व इट, राइट? ओके, सो मतलब बहुत पुरानी बात करोगे तो 2008 तक तो आपका वेटेज अगर आप देखो तो एल्जेब्रा और ज्योमेट्री काफी आया करता था, राइट? 8 में ज्योमेट्री थोड़ा कम हो गया था, देन 9 में फिर फ्लक्चुएट होना शुरू हुआ, बट अभी वही है, 3 to 4 क्वेश्चंस मैक्सिमम मिल सकते हैं आपको, जनरली 1 to 2 मिलता है, ठीक है? पहले ये भी था कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी हाई होते थे, राइट? सो अकॉर्डिंगली नंबर ऑफ क्वेश्चंस ऑफ ईच सेक्शन विल ऑल्सो वेरी अकॉर्डिंगली, है ना? वो भी टफ हो जाता था उसके अकॉर्डिंग। ऑलराइट, चलिए अब वन बाय वन बात करते हैं, है ना? अर्थमेटिक की बात करते हैं सबसे पहले कि अर्थमेटिक में क्या क्या चीजें होती हैं ना, ये सब मूड लाइट करने के लिए डाला हुआ मैंने। 75% ऑफ द स्टूडेंट्स आर गुड एट मैथ, आई बिलोंग टू द रेस्ट 14%, है ना? ऐसी गलती मत करना प्लीज, इतना बेसिक्स तो पता होना चाहिए, करेक्ट? सो व्हेन यू टॉक अबाउट अर्थमेटिक, राइट, व्हाट आर द टॉपिक्स वी आर फोकस ऑन? सो देर आर थ्री मॉड्यूल्स यू कैन से, राइट? वन इज परसेंटेज मॉड्यूल, सो दिस कंसिस्ट ऑफ परसेंटेज इटसेल्फ, प्रॉफिट, सॉरी प्रॉफिट एंड लॉस एंड एसआई एंड सीआई, सिंपल इंटरेस्ट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है? सो आई मीन दिस दीज टू कलेक्टिवली कैन गिव यू 1 to 2 क्वेश्चंस इन कैट, है ना? मे बी मोर डिपेंडिंग ऑन द स्लॉट और डिफरेंट ईयर ऑफ कैट, करेक्ट? एसआई सीआई कभी कभी आ जाता है, कभी कभी नहीं आता है, इसमें इंस्टॉलमेंट से क्वेश्चन भी कई बार बन जाते हैं, राइट? सो जनरली इनका लेवल जो है इजी टू मॉडरेट रहता है, ओके? देन वी हैव रेशियो मॉड्यूल, रेशियो में विल कवर ऑफ रेशियो प्रोपोर्शन, वेरिएशंस, एवरेज, वेटेड एवरेज एंड मिक्सचर एंड एलिगेशन, राइट? सो अब इसी ऑर्डर में हम इसको पढ़ेंगे, राइट? व्हेन वी स्टार्ट द टीचिंग प्रोसेस, राइट? फर्स्ट वील डू परसेंटेज एंड इन द ऑर्डर ऑफ दिस, राइट? उसके बाद हम रेशियो मॉडल पे आएंगे। व्हाई आई एम टेलिंग यू दिस, बिकॉज कि आप जब वीडियोस को वॉच करोगे तब भी आप इसी ऑर्डर में करना, बिकॉज व्हाट हैपेंस इज कि जब परसेंटेज करेंगे उसके बाद ही प्रॉफिट एंड लॉस क्लियर होगा आपको। ऐसा नहीं कर सकते कि आप बिना परसेंटेज पढ़े प्रॉफिट लॉस करोगे तो इट विल बी नॉट बी क्लियर टू यू, सेम विद एसआईसीआई। सो ये मैंडेटरी है ना, नेसेसरी कंडीशन है आगे चलने के लिए। ऑलराइट, रेशियो यू कैन सेपरेटली स्टार्ट, दैट्स ओके, बट अगेन विद इन दिस पहले रेशियो प्रोपोर्शन, देन वेरिएशंस, है ना? देन एवरेज, अगर नहीं भी चलेगा तो मिक्सचर एलिगेशन पे आप डायरेक्ट भी जा सकते हो, राइट? बट एवरेज के अंदर वेटेड एवरेज कॉन्सेप्ट होता है तो दैट विल बी कवर्ड इन हेयर, सो ऑब्वियसली आई ऑर्डर अकॉर्डिंगली यही होना चाहिए, है ना? तो मतलब वो मैंने रखा इस तरह से हुआ है कि आपको इसी ऑर्डर में पढ़ाई भी करनी है ना, व्हेन यू वॉच द वीडियोस, क्लियर है? इसके बाद आता है टाइम स्पीड डिस्टेंस, ये बड़ा मॉड्यूल है ना? सो इसमें आपका प्रोपोर्शनैलिटी हो गया, करेक्ट, है ना? इफ यू डाई इन द सेम हॉस्पिटल इन विच यू आर बॉर्न, योर एवरेज वेलोसिटी विल बी जीरो। वेलोसिटी इज डिफरेंट फ्रॉम स्पीड, यार, दोस फ्रॉम द साइंस बैकग्राउंड मस्ट नो, राइट? वेलोसिटी मीन्स टोटल डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो होगा तो वेलोसिटी भी जीरो हो जाएगी। एनीवेज, सो सबसे इंपॉर्टेंट पहला टॉपिक है इसके अंदर प्रोपोर्शनैलिटी, ठीक है? इसके अंदर मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है?
बिकॉज काफी चीजें इसमें अंदर कवर हो जाती है ना, बेसिक क्वेश्चंस ऑफ दिस है ना, काफी क्वेश्चन कैट के बारे में। देन वी हैव एवरेज स्पीड, इस पे कभी कभी मिल जाता है, नॉट एवरी टाइम। देन दिस इज द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, रिलेटिव स्पीड है ना, इस पे काफी क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, करेक्ट। देन सर्कुलर मोशन पे भी कभी कभी आता है, नॉट ऑलवेज है ना, तो 3-4 साल में एक बार आ गया वाली बात हो जाती है। ऑल्दो सर्कुलर मोशन स्लाइटली टफ हो जाता है एज कम्पेयर टू अदर है ना, बट या जब आएगा तो सिंपल होता है। और सर्कुलर मोशन के ऊपर ही आपका बनता है क्लॉक्स। सो जो कॉन्सेप्ट हम यहाँ पढ़ेंगे उसके बाद वही कॉन्सेप्ट क्लॉक्स में अप्लाई होंगे। ऑलराइट, देन वी हैव बोट्स एंड स्ट्रीम एंड एस्केलेटर्स। ठीक है, बोट्स एंड स्ट्रीम में भी कभी क्वेश्चन बनता है, जनरली ये इजी होते हैं, बहुत टफ नहीं होगा। एस्केलेटर माइट बी टफ है ना, इसमें कभी कभी क्वेश्चन आया हुआ है कैट में, इट्स नॉट रेगुलर एक्चुअली है ना, कभी कभी आ जाता है, बट जनरली ये कंफ्यूजन होते हैं और टफ होते हैं थोड़े से, तो इस पे फोकस अकॉर्डिंगली हम कर सकते हैं, है ना। ऑलराइट, देन वी हैव रेसेस, लीनियर रेसेस है ना। सो लीनियर रेसेस में रेशियो का कॉन्सेप्ट ही लगता है, सो व्हेन यू फॉलो द प्रोसेस राइट, रेशियो के बाद ही आपको टीएसडी क्लियर होगा, बिकॉज व्हेन यू टॉक अबाउट प्रोपोर्शनैलिटी राइट, इसके अंदर मैक्सिमम कॉन्सेप्ट हम रेशियो के लगाएंगे, तो रेशियो का बेसिक्स भी क्लियर है, देन यू कैन गो फॉर दिस, मतलब उसके पहले नहीं, टीएसटी मॉड्यूल शुड बी आफ्टर रेशियो। ऑलराइट, एंड पूल्स के क्वेश्चन कभी कभी आ जाते हैं है ना, तो ये भी कई बार, मतलब इसमें इजी ही बन सकता है, टफ भी बन सकता है, सो मीडियम टू टफ आप बोल सकते हो उसके अंदर, जो लेवल ऑफ डिफिकल्टी रहता है पूल्स के क्वेश्चन। पूल्स में बेसिकली आई मीन पूल्स तो नाम दे दिया, बेसिकली होता क्या है कि इट कैन बी रोड ऑल्सो, तो एक पर्सन टू एंड फ्रो मोशन में आगे पीछे जा रहा है, ए टू बी एंड बी टू ए एंड देन ए टू बी अगेन, ऐसा करके चलता है, तो उसको हम बेसिकली वो, क्योंकि स्विमिंग पूल में जनरली हम ऐसा ही करते हैं ना, वो रेस करते हुए, तो दैट्स व्हाई इट इज द नेम इज पूल्स, समथिंग एल्स, करेक्ट। एंड देन फाइनली टाइम एंड वर्क। ठीक है, नाउ सो दिस इज अबाउट अर्थमेटिक सिलेबस। तो ये इतने 4 सेक्शन मिला के आपके 7 to 8 क्वेश्चन मिल जाते हैं कैट के अंदर, राइट। और वेटेज मैंने आपको बता दिया कि कौन सा अकॉर्डिंगली चलता है, मिनिमम मैक्सिमम है ना, डिफरेंट डिफरेंट ईयर्स में, बट द पॉइंट इज कि ऐसा कोई टॉपिक नहीं जिसको आप छोड़ सकते हो कि भाई मैं एस्केलेटर नहीं करूंगा। आई मीन माइट बी पॉसिबल कि क्वेश्चन आ जाए है ना, सारा स्कोर करने में बेटर हो जाता है अकॉर्डिंगली, करेक्ट, वो शो ध्यान रखना पड़ेगा आपको अकॉर्डिंगली। ऑलराइट, सेकंड इज नंबर्स, नंबर सिस्टम। ये काफी वास्ट टॉपिक है ना, और इनफैक्ट जब मैं 5 कैटेगरी में डिवाइड करता हूँ तो मतलब ऐसा कोई क्वेश्चन जो और कैटेगरी में फॉल नहीं हो पा रहा है तो वो इसके अंदर ही आ जाता है इफेक्टिवली, लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन भी इसके अंदर आ जाते हैं, है ना, तो वो भी एक चीज थोड़ी ध्यान देने वाली हो जाती है, राइट। चलिए, सो आई गेस यू कैन गेट द आइडिया, 0 इज अ पोर्टल बिटवीन नेगेटिव एंड पॉजिटिव नंबर्स, राइट। साईफाई मूवीज जो देखते हैं उनको आइडिया मिल जाएगा है ना, आई मीन 0 इज अ पोर्टल जहां पे नेगेटिव नंबर पॉजिटिव हो जाते हैं, मोटिवेशनल हो जाता है, करेक्ट। नंबर्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है काफी वास्ट है, और पहले काफी क्वेश्चन आया करते थे, अभी 1-2 क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, है ना, मे बी मैक्सिमम 3 to 4 से ऊपर नहीं मिलता है ना। इसमें क्या क्या हम कवर करेंगे, वी विल कवर क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन बेसिकली इज बेसिक टाइप्स ऑफ नंबर्स, क्या क्या नंबर्स होते हैं, इवन नंबर, ऑड नंबर, प्राइम नंबर्स, और जो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, वी विल कवर अबाउट दैट, राइट। देन डिविजिबिलिटी रूल्स, आई मीन दिस इज समथिंग जो आप बहुत टाइम से करते आ रहे हो तो इसमें इतना इश्यू नहीं आता है, बट समटाइम्स अ क्वेश्चन कैन बी वेरी ट्रिकी कैट के अंदर। कॉन्सेप्ट आसान है डिविजिबिलिटी रूल का, सबको पता ही होते हैं, बारिंग 1 or 2, मतलब 7 का कई लोगों को नहीं पता होता, फॉर एग्जाम्पल 13 का नहीं पता होता, राइट, बट जनरल वाले जो है वो डेफिनेटली पता होते हैं, तो डेफिनेटली कॉन्सेप्ट में फाइट नहीं आती है, बट या क्वेश्चन जनरली इजी या मॉडरेट मिलते हैं, कभी कभी टफ आ जाता है, राइट। देन वी हैव सर्टेन इंडाइसेस, इस पे भी कभी कभी मिलता है क्वेश्चन है ना, नॉट फ्रीक्वेंटली, बट इसके रूल्स सिंपल होते हैं, राइट। इंडाइसिस पे पिछले 2-3 साल में काफी अच्छे क्वेश्चन भी आए हुए हैं, तो बिल्कुल बेसिक्स के ऊपर, जिसमें आप डेफिनेटली आंसर गलत मार्क कर सकते हो, राइट, यूजिंग एनी एरर, करेक्ट। देन वी हैव एचसीएलसीएम, ये भी टॉपिक 7th 6th 7th क्लास आई थिंक पढ़ते आते हैं, है ना, तो ये भी
मीडियम लेवल के क्वेश्चन बनाता है, तो इसमें टफ क्वेश्चन नहीं बनते हैं जनरली, तो ये भी काफी फ्रीक्वेंटली मिलता है ना। सो नंबर्स में अगर आप देखोगे तो क्लासिफिकेशन के ऊपर क्वेश्चन मिल जाते हैं और एचसीएफएल में मिल जाते हैं जनरली। देन वी हैव साइक्लिसिटी, इस पे भी कभी कभी मिलता है, मतलब इट्स नॉट अ रेगुलर टॉपिक अगेन। साइक्लिसिटी इज बेसिकली रेफर्स टू द यूनिट डिजिट या लास्ट टू डिजिट फाइंड करने के लिए हम करते हैं पावर्स में, कि 2 की पावर 50 में लास्ट डिजिट क्या होगी या लास्ट टू डिजिट्स क्या होंगी, दैट विल टॉक अबाउट। देन वी हैव फैक्टर्स, है ना, कि किसी नंबर के कितने फैक्टर्स होंगे, नंबर ऑफ फैक्टर्स, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स, सम ऑफ फैक्टर्स, इस तरह के क्वेश्चन के ऊपर हम करेंगे। ऑल्दो ये बहुत फ्रीक्वेंट नहीं होता है, राइट। कैट में कभी कभी क्वेश्चन, अगर आप ओल्ड कैट पेपर देखोगे तो कभी कभी क्वेश्चन मिल जाएगा आपको, है ना। देन वी हैव फैक्टोरियल्स, अ फैक्टोरियल कैन बी मिक्सड ऑल्सो, आई मीन फैक्टोरियल रिमाइंडर के साथ मिक्स हो जाता है कई बार, है ना, लास्ट साइक्लिसिटी के साथ मिक्स हो जाता है कि मतलब लास्ट प्लेस बताओ, तो वो मतलब बेसिक्स ऑफ फैक्टोरियल अगर आपको क्लियर है तो उसमें इतना फाइट नहीं आता है, करेक्ट। देन वी हैव रिमाइंडर्स, है ना, कि भाई 2 की पावर 50/7 क्या रिमाइंडर आएगा डिवाइड करने पर, है ना, इसके ऊपर क्वेश्चन मिल जाते हैं कभी बार। एंड फाइनली वी हैव बेस सिस्टम एंड कैलेंडर्स, बेस सिस्टम भी कभी कभी मिलता है, जैट में काफी क्वेश्चन देखने मिलते हैं। सो बेस सिस्टम मतलब जैट प्रेफर्स दिस मोर देन कैट, है ना, काफी टाइम आप देखोगे कि जैट के अंदर बेस सिस्टम में क्वेश्चन आए हुए हैं, कैट में भी आए हुए हैं बट कभी कभी मिलते हैं वो, है ना। कैलेंडर के ऊपर भी ये भी फ्रीक्वेंट टॉपिक नहीं है, कभी कभी आता है, 4-5-6 साल में एक बार क्वेश्चन मिल जाएगा आपको, जो बहुत फ्रीक्वेंट टॉपिक नहीं है। सो अगर मैं इसमें कैटेगराइज करूँ, सो वी हैव क्लासिफिकेशन जो काफी फ्रीक्वेंट है, दिस राइट, और कैन से डिजिबिलिटी रूल्स, है ना, सर्टेन एंटाइजेस, फर्स्ट फोर ही बेसिकली इन डिसेंडिंग ऑर्डर अगर आप देखोगे, सो फर्स्ट इज दिस, सेकेंड इज दिस, थर्ड इज दिस, फोर्थ इज दिस, इस ऑर्डर में फ्रीक्वेंसी रहती है नंबर्स के क्वेश्चन की, ऑलराइट, तो उसके अकॉर्डिंग ही हम इसको ट्रीटमेंट भी देंगे, ऑलराइट। तो ये हो गया नंबर्स, अब आते हैं एलजेब्रा, एक्स वाई जेड की कहानी, है ना, एंड देन द सेटन सेड पुट द अल्फाबेट इनटू मैथ, उसी दिन से हालत खराब हो गई। एलजेब्रा नाम ही खतरनाक है, राइट। चलिए ये भी काफी वास्ट है, नंबर ऑफ क्वेश्चन भी आपको 7 to 8 मिल जाते हैं, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन मिलते हैं, तो इन अ वे दिस टॉपिक इज टफ, राइट, मतलब कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे देन यू कैन सॉल्व द क्वेश्चन, अदरवाइज ऐसा नहीं होता है कि मतलब जाके दे दिया और सब कुछ हो जाएगा। ऑल्दो सम ऑफ द क्वेश्चन इन एलजेब्रा कैन बी सॉल्वड यूजिंग सम जुगाड्स एंड ट्रिक्स, वी विल टॉक अबाउट दैट इन द लेटर स्टेज, करेक्ट, तो वो एक चीज ध्यान में रखनी पड़ेगी। टॉपिक अगर आप देखो तो बहुत ज्यादा मिलेंगे इसके अंदर आपको। सो सिलेबस क्या है, फर्स्ट इज पॉलिनोमियल्स, है ना, 1 की पावर n, 2 की पावर 5, ऐसे कुछ देगा आपको, और इन टर्म्स ऑफ एक्स एंड वाई बेसिकली, राइट, एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब का, जैसे एक्स प्लस वाई इंटू एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई होता है फॉर एग्जाम्पल, आई मीन ये काफी बेसिक एग्जाम्पल है, बट या दिस इज एक्चुअली अ पॉलीनोमियल क्वेश्चन। देन वी हैव रिमाइंडर थ्योरम, ये काफी ईजी होता है, इसमें कुछ ज्यादा फाइट नहीं आता है, क्वेश्चन कभी कभी देखने को मिले हैं और वो नॉर्मली ईजी टू मॉडरेट होते हैं। पॉलीनोमियल के ऊपर स्पेसिफिकली 1-2 बारी क्वेश्चन आया हुआ है, तो मतलब कॉन्सेप्चुअली पता होना चाहिए आपको क्या होता है, क्वेश्चन शायद डायरेक्टली नहीं मिलेगा, है ना, इन जनरल। देन वी हैव लीनियर इक्वेशन, इस पे काफी क्वेश्चन मिलते हैं, एंड क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, मतलब ये तो फेवरेट टॉपिक है ना, एवरी ईयर ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एवरी ईयर यू विल गेट अ क्वेश्चन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, इधर सिंगल क्वेश्चन और इट कैन बी मिक्स विद अदर कॉन्सेप्ट ऑल्सो, तो वो भी एक ध्यान रखना पड़ता है, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे हम काफी फोकस करेंगे, राइट। देन वी हैव हायर डिग्री इक्वेशन ऑल्सो, मतलब क्यूबिक एंड बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, उसके ऊपर नहीं आता है, 4 डिग्री से ऊपर क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे कैट के अंदर आपको, है ना, और 3-4 डिग्री वाले जो होते हैं वो जनरली ईजी होते हैं, ठीक है। देन इनइक्वलिटीज, नाउ इनइक्वलिटीज कैन बी मिक्स विद अदर टॉपिक्स ऑल्सो, तो ये इसके हम बेसिक्स पढ़ेंगे, बट ये लीनियर में भी आ जाएगी, क्वाड्रेटिक में भी आ जाएगी, हायर में भी आ जाएगी, है ना, सबके अंदर इनइक्वलिटी से क्वेश्चन बन सकते हैं, करेक्ट। फंक्शंस आ जाता है, बेसिक्स ऑफ फंक्शंस की बात करेंगे, है ना, क्या होते हैं, इवन फंक्शन, ऑड फंक्शन यहाँ पे भी आ जाता है, कंपोजिट फंक्शंस एंड ऑल, राइट। देन वी हैव 2 स्पेसिफिक फंक्शंस जिसके ऊपर काफी क्वेश्चन मिलते हैं, वन इज मॉडुलस एंड वन इज ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन,
ठीक है, तो ये दोनों भी मतलब स्पेशली मॉडुलस तो काफी इंपॉर्टेंट है, इस पे काफी क्वेश्चन मिल जाते हैं। ओके, देन वी हैव ग्राफ्स। अब ग्राफ फंक्शन का ही पार्ट है, तो इन तीनों के बेसिस पे ही आपके ग्राफ के क्वेश्चन बनते हैं। ग्राफ के क्वेश्चन जनरली मीडियम टू टफ होते हैं, है ना, इजी बहुत रेयरली मिलता है इसके अंदर। तो ये एक ऐसा टॉपिक है जो वॉच कर सकते हो आप। सो क्वाड्रेटिक में मिक्स हो जाएगा ये, आई मीन एवरीथिंग, एवरी फंक्शन, कोई भी फंक्शन है उसका आप ग्राफ बना सकते हो बेसिकली। इस साल ही आपका ग्राफ के ऊपर क्वेश्चन आया था, आई मीन जो ग्राफ से अगर आप सोचोगे तो इट कैन बी सॉल्व इन लेस टाइम, राइट। देन वी हैव मैक्सिमम मिनिमम। अब मैक्सिमम मिनिमम के भी अगेन लीनियर इक्वेशन या क्वाड्रेटिक या हायर डिग्री में भी मैक्सिमम मिनिमम क्वेश्चन बन सकते हैं, फंक्शन बन सकते हैं, राइट। फाइंड द मैक्सिमम वैल्यू, मिनिमम वैल्यू, एंड स्पेसिफिक क्वेश्चन भी कुछ होते हैं जो अभी तक कवर नहीं होते हैं इन दीज टाइप्स, वो हम फिर अलग से करते हैं टॉपिक में मैक्सिमम मिनिमम के अंदर, ठीक है। इस पर भी कई बार क्वेश्चन मिल जाता है, तो ये भी हम देखेंगे। देन वी हैव बाइनोमियल थ्योरम। इस पे रेयरली क्वेश्चन मिलते हैं, तो बाइनोमियल पे कभी कभी क्वेश्चन आया हुआ है, नॉट ऑलवेज, है ना, 4 5 6 साल में एक बार आ गया तो आ गया वाली बात होती है, राइट। देन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ये बहुत फ्रीक्वेंट नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि क्वेश्चन नहीं मिलता, तो 4 5 साल में भी इसमें मिल जाता है ना, तो ये भी एक करने वाला बनता है टॉपिक। एंड प्रोग्रेशंस, ये अगेन इंपॉर्टेंट है, इसमें तो ऑलमोस्ट एवरी ईयर और एवरी 2 ईयर यू विल गेट अ क्वेश्चन। इसमें अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन एंड बाकी तरह की जो सीरीज बनती हैं वो आती हैं, तो हर साल आपको मिलता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना पड़ता है इसके अंदर। देन वी हैव लॉगरिथम्स, दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, इस पे भी कई बार क्वेश्चन मिल जाता है, ऑलमोस्ट एवरी ईयर, ठीक है। एंड फाइनाइट ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री तो बहुत ही रेयर है, मतलब पूरे कैट की हिस्ट्री में 2 3 क्वेश्चन से ज्यादा नहीं मिलेंगे शायद। सो इम्पॉर्टेंट क्या हुआ आपका, इम्पॉर्टेंट हुआ लीनियर क्वाड्रेटिक, राइट, जो काफी फ्रीक्वेंट है, इनइक्वालिटीज, मॉडुलस फंक्शन, ग्राफ्स, मैक्सिमम मिनिमा, प्रोग्रेशंस एंड लॉगरिथम्स, ठीक है, ये टॉपिक्स हैं जो फ्रीक्वेंट हैं एलजेब्रा के अंदर, मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको यहीं से मिलेंगे। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, कोई भी डाउट हो, कोई क्वेरी हो, आप उसमें कमेंट्स सेक्शन में आप जाके यू कैन पोस्ट योर क्वेरी एंड वी विल ट्राई टू गिव द आंसर ऑन दैट, राइट। नेक्स्ट इज ज्योमेट्री। When a mathematician time is up, the angle of death will come to you. Correct. चलिए, ज्योमेट्री अगेन 1 to 2 questions, राइट, इन जनरल, ओके, मे बी 3 to 4 मैक्सिमम, ऑलराइट। सो इसमें भी काफी टॉपिक बन जाते हैं ज्योमेट्री मेंसुरेशन में। सो वी विल हैव प्रॉपर्टी ऑफ लाइंस, प्रॉपर्टी ऑफ ट्राइंगल्स, इसके अंदर भी स्पेशली वी विल टॉक अबाउट प्रॉपर्टीज ऑफ सेंटर्स ऑफ द ट्राइंगल्स, देयर आर 4 सेंटर्स इन ट्राइंगल, राइट, उसकी प्रॉपर्टी पे काफी क्वेश्चन मिलते हैं, तो वो भी एक इम्पोर्टेंट बन जाता है। देन वी हैव सिमिलरिटी के ऊपर क्वेश्चन मिल जाते हैं, है ना, सिमिलरिटी के बाद सर्किल आ जाता है, सर्किल में मैनी थ्योरम्स आर देयर, है ना, तो उसके भी सब पार्ट्स बन जाते हैं, राइट। पॉलीगन्स, और पॉलीगन के अंदर ही बेसिकली क्वाड्रिलेटरल वी हैव सेपरेट टॉपिक, क्योंकि इस पे काफी क्वेश्चन डिफरेंट बनते हैं, है ना, पॉलीगन इन जनरल पे नहीं मिलते बट क्वाड्रेटिकल, सॉरी क्वाड्रिलेटरल पे काफी मिल जाते हैं, फोर साइड वाला जो आपका होता है। एंड जब हम पॉलीगन की बात करते हैं 6th टॉपिक की, तो यहाँ पर हम बेसिकली बात करेंगे वो हेक्सागन हो गया, है ना, इस तरह की बात है, ऑल्दो क्योंकि ट्राइंगल और क्वाड्रिलेटरल भी पॉलीगन ही है, बट यहाँ पर 4 साइड से ऊपर वाले पॉलीगन्स को हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। देन वी हैव मेंसुरेशन 2D एंड मेंसुरेशन 3D, ऑलराइट, ये हम करेंगे। तो दिस इज द सिलेबस ऑफ ज्योमेट्री एंड मेंसुरेशन, ऑलराइट। लेवल ऑफ डिफिकल्टी इसके अंदर इजी भी रहता है, मॉडरेट ही मिलता है, कभी कभी टफ मिल जाते हैं, राइट, जनरली इजी टू मॉडरेट। एंड देन इज हायर मैथ, परमुटेशन कॉम्बिनेशन एंड प्रोबेबिलिटी, है ना, अब बिना परमुटेशन कॉम्बिनेशन के प्रोबेबिलिटी होती नहीं है, इसलिए उदय भाई जो है वो प्रोबेबिलिटी बने हुए हैं, तुम लोग भी चलो ना मेरे साथ, ठीक है। और एक बार परमुटेशन कॉम्बिनेशन क्लियर हो गया तो प्रोबेबिलिटी वैसे भी क्लियर हो जाता है, उसमें टफ क्वेश्चन जनरली नहीं मिलता, बिकॉज अगर फंसोगे तो आप पीएनसी के अंदर ही फंसोगे, प्रोबेबिलिटी निकल ही जाती है,
बारिंग वन और टू कॉन्सेप्ट्स, राइट। ऑल राइट, इसके अंदर आपको आ जाएगा फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग, जिसको आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन बोलते हो, है ना। सीटिंग सिलेक्शन एंड अरेंजमेंट की बात करेंगे, वही बेसिकली परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन ही है। सर्कुलर अरेंजमेंट की बात करेंगे, ये वो एआर वाला सर्कुलर अरेंजमेंट नहीं है, ठीक है, मतलब सर्कल में बिठाना है लोगों को, कितने तरह से बिठाओगे, इट्स काइंड ऑफ दैट। परमुटेशन कॉम्बिनेशन ऑफ सिमिलर आइटम्स, सिलेक्शन एंड अरेंजमेंट, राइट, एंड ग्रुपिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, ये बात करेंगे। डी अरेंजमेंट फाइनली। अब जनरली जो आपको क्वेश्चन मिलेंगे वो मिलते हैं मोस्टली इन द फर्स्ट टू पार्ट, कभी कभी यहां से आ जाता है और बाकी तो रेयर है, ठीक है। बट दिस इज ऑल अबाउट लॉजिक, ऑलराइट। आई मीन फॉर्मूले के नाम पे ज्यादा कुछ नहीं होता है। तो सबसे टफ या सबसे कंफ्यूजिंग टॉपिक ये बन जाता है बेसिकली, फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग, है ना, क्योंकि आंसर कई बार मैच नहीं करता है ना। इस बार भी क्वेश्चन आया था, अच्छा क्वेश्चन था वो, राइट, और स्नैप में भी आता है ना, मतलब हर एक के अंदर डेफिनेटली मिल जाएगा आपको, सैट में मिल जाएगा, और कन्फ्यूज होगा, और मतलब यू विल नेवर बी श्योर कि हाँ मेरा आंसर ठीक है कि नहीं है, राइट, वही प्रॉब्लम हो जाती है इसके अंदर। सो इवन इफ इफ यू गॉट द रॉन्ग आंसर, राइट, यू हैव अ डाउट कि भाई ये ठीक है, पीछे आंसर दिया हुआ, इट्स ओके, बट मैंने क्या गलती की है, वो जब समझ में आना शुरू हो जाएगा तो यू विल बी क्लियर कि हाँ ये टॉपिक थोड़ा सा बेटर होने लगा है। ऑलराइट, एंड फाइनली वी हैव प्रोबेबिलिटी एंड सेट थ्योरी, ठीक है। प्रोबेबिलिटी, सेट थ्योरी में क्वांट में नहीं मिलेगा बेसिकली, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एलआरडीआई, वेन डायग्राम जिसकी हम बात करते हैं, ठीक है। सो एलआरडीआई में तो काफी फ्रीक्वेंट टॉपिक है, तो इसको जनरली हम वहीं पढ़ेंगे, है ना, सारे कॉन्सेप्ट यहाँ क्लियर हो जाएंगे। कैट में अगर सेट थ्योरी की आप बात करोगे क्वांट के अंदर, सो 2002 में एक क्वेश्चन आया था आई थिंक, उसके बाद तो नहीं देखा मुझे कभी। अब अगर सॉरी 9 से लेकर 16 तक आया हो तो पता नहीं, क्योंकि उसमें मल्टीपल स्लॉट्स होते थे, राइट। तो ये आपका हो गया सिलेबस। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं कैट पैटर्न के ऊपर, पिछले 10 12 साल 15 सालों में क्या रहा है, एंड वी विल आल्सो डू टू क्वेश्चंस बेस्ड ऑन लॉजिक, राइट। सो दिस टाइम 2022 द नंबर ऑफ कैट टेकर्स वर 2.22 लैक्स, ठीक है। आप देखो तो काफी टाइम के बाद इट्स एक्चुअली मोर देन 2 लैक्स, राइट, मतलब यहाँ पर गया था बट स्लाइटली मूवमेंट की थी। जनरली आपका ये होता था कि 1.911, मतलब लेस देन 2 होता था। 2008 में गया था बहुत पहले, है ना। नंबर ऑफ स्लॉट्स पिछले 3 साल से 3 है, उसके पहले 2 थे, ठीक है, यहाँ 4 थे, और उसके बाद देखोगे तो 40 भी हुए हैं, है ना, अभी हम जाएंगे उसके ऊपर भी। सो व्हेन द कैट वेंट ऑनलाइन, तो उसमें 2009 में पहली बार आपका 40 स्लॉट्स थे, क्योंकि द प्रॉब्लम इज कि कंप्यूटर बेस्ड हो गया, तो कंप्यूटर बेस्ड हो जाएगा तो फिर आपको कंप्यूटर सिस्टम अरेंज करवाना पड़ेगा, राइट। अब 2 लाख लोगों के लिए कंप्यूटर सिस्टम एक दिन में तो अरेंज करना बहुत मुश्किल हो जाता था उस टाइम, करेक्ट। तो इसलिए वो डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया कि भाई 40 स्लॉट रखेंगे, 20 दिन पेपर होता था, नॉट कॉन्जिक्यूटिव डेज, बट या एंड यू कैन सेलेक्ट द स्लॉट्स ऑल्सो उस टाइम पर कि मैं इस दिन पर ये वाला स्लॉट लेना चाहता हूँ, राइट। सो विच इज इन अ वे गुड थिंग दैट यू कैन डिसाइड कि कब मुझे पेपर देना है, और मोस्टली वीकडे पे देना है, वीकेंड पे देना है, बिकॉज स्केलिंग काफ़ी मैटर करती थी उस टाइम पर, राइट। तो स्केलिंग तो अभी भी है, इस बार भी काफ़ी 5-5 मार्क्स की स्केलिंग हुई है, बिकॉज ऑफ डिफिकल्ट क्वेश्चन, बिकॉज ऑफ रॉन्ग क्वेश्चन ऑल्सो, जैसे एलआरटीआई में इस बार 2 क्वेश्चन गलत निकले हैं, राइट, तो वो एक्सेप्ट कर लिए बेसिकली कि हाँ ये गलती हो गई हमसे, सो किसी को भी मार्क्स नहीं मिले उसके,
इट डज नॉट मैटर बिकॉज जिसने टाइम वेस्ट किया उसका तो टाइम वेस्ट, मतलब उसका तो आप कंपनसेट नहीं कर पाओगे ना उसको इन एनी केस, तो वो एक फर्क पड़ जाता है. राइट. अच्छा, ड्यूरेशन 120 मिनट्स है. इन ईयर्स में 15 से लेकर 19 तक 180 मिनट्स थी, और 14 में 170 था. ठीक है, थोड़ी अजीब सी फिगर थी बट या नंबर ऑफ क्वेश्चन यू कैन सी यहाँ पे डिक्रीज हो रहे हैं ना. अभी तो डिक्रीज दिख रहा है, पहले फिर फ्लक्चुएट भी हुआ था काफी. सो 100 आते थे यहाँ तक, 19 तक आपके 100 आए, रिड्यूस टू 76 है ना. यहाँ पर स्लॉट 3 हो गए थे, उसका रीजन आई थिंक यही था कि बिकॉज ऑफ कोविड. राइट, तो कोविड है तो आप उस टाइम पर 2020 में क्या होता था कि दैट यू शुड लीव वन गैप बिटवीन टू कैंडिडेट्स. तो एक सीट पे जैसे मैं बैठा हूँ तो ये वाली खाली होती है और उसके उधर बैठता है. तो अगेन अब 3 स्लॉट करने पड़े इसलिए आई थिंक, क्योंकि फिर नंबर ऑफ पीपल कम बैठ पाएंगे. राइट, अकॉर्डिंगली पहले 2 स्लॉट में मैनेज कर पा रहे थे, तो जब से वो कोविड का सिस्टम हुआ तब से 3 स्लॉट ही चल रहे हैं. ठीक है, चलिए. सेक्शनल टाइम लिमिट 40 40 40 चल रही है, उसके पहले 60 60 60 होती थी व्हेन यू 3 आवर्स का पेपर था. यहाँ पर सेक्शनल टाइम लिमिट नहीं है, देखो आप. सो 14 के पहले, 14 के अंदर सेक्शनल टाइम लिमिट नहीं थी, तो इसके अंदर यू कैन सेलेक्ट एनी क्वेश्चन, एनी टॉपिक और एनी सब्जेक्ट इनफैक्ट. राइट, पहले इंग्लिश कर लो या पहले मैथ कर लो, या फ्लक्चुएट भी कर सकते हो कि मतलब ठीक है मैथ हो गया जितना होना था, लेट्स गो बैक टू एलआरडीए अगेन या वीएआरसी, कि वहां थोड़ा सा रह गया था वहां पे वी कैन इम्प्रूव. स्ट्रेटजी पॉइंट ऑफ व्यू से ये थोड़े मुश्किल इसलिए था बिकॉज आपको स्ट्रेटजी मल्टीपल बनानी पड़ती थी. अभी तो क्या है कि यू विल गेट अ वीएआरसी इन द फर्स्ट पार्ट ओनली. राइट, सो उसमें कुछ कर नहीं सकते. अदरवाइज यहाँ पे ये भी सोचना पड़ता था कि पहले क्या करें और कितना टाइम स्पेंड करें, वो भी एक प्रॉब्लम थी है ना, कि जो जिसका जो फेवरेट होता था वो उस पर ज्यादा टाइम स्पेंड कर लेता था अकॉर्डिंगली. बट या ठीक है, दैट इज ओके. कट ऑफ तो आपकी क्लियर करनी पड़ती है. राइट, एंड डिस्ट्रीब्यूशन भी आप देखोगे तो मोर और लेस सेम सेम सा रहता है. 100 क्वेश्चन जब आते थे तो 34 34 एंड 32 रहता था, एंड देन 20 में 26 26 24, और लास्ट 2 ईयर से 22 24 20. इस बार एक चेंज ये देखने को मिला था एलआरडीए के अंदर, इसके अंदर आपके 5 क्वेश्चंस के सेट थे. अभी तक ऐसा नहीं हुआ था कैट के अंदर. सो 4 सेट्स एंड 5 क्वेश्चंस ईच. इन ईयर्स में क्या होता था कि 6 और 4 वाले मिलते थे आपको, कुछ सेट 6 मार्क्स के, कुछ सेट 4 मार्क्स के. राइट, वैसा बनता था ये. और उसके पहले 6 वाले यहाँ ने स्टार्ट हुए थे, उसके पहले जनरली 4 रहता था है ना, एक सेट पे 4 क्वेश्चन. ठीक है, मार्किंग स्कीम जैसे पहले तो +3 -1 रहती थी. 15 में पहली बार इन्होंने टीटा इंट्रोड्यूस किया. टीटा इज बेसिकली नॉन एमसीक्यूज, मतलब जिसमें आपको आंसर लिखना पड़ता है, यू नीड टू टाइप इट यूजिंग ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर. टीटा के अंदर ज्यादा कंफ्यूजन है क्योंकि ऑप्शन अगर आपको लेट से नहीं दिख रहा है तो यू आर क्लियर कि हाँ कुछ गलती किया है ना, तो आंसर इसलिए नहीं दिख रहा है, तो यू चेक अगेन. बट टीटा में तो जो आएगा वो डालोगे, तो इसमें एरर के चांसेस ज्यादा हो जाते हैं. द ओनली गुड पॉइंट हेयर इज कि नेगेटिव मार्क्स इसमें नहीं होता है. तो सारे टीटा क्वेश्चन तो अटेम्प्ट तो करने ही पड़ते हैं, चाहे कुछ तुक्का ही मार दो आप है ना, क्योंकि नुकसान तो कुछ नहीं होगा उसके अंदर आपको एटलीस्ट. और 15 के अंदर ही आप कैलकुलेटर भी इंट्रोड्यूस किया गया था है ना, ऑन स्क्रीन कैलकुलेटर. तो उसके पहले 9 से लेकर, मतलब पहले के जब ऑफलाइन था तब भी नहीं अलाउड था, तो कैलकुलेटर इंट्रोड्यूस किया गया 15 के अंदर. तो उससे जो टफ कैलकुलेशन वाला पार्ट था उससे थोड़ी सी हेल्प मिली. बट द प्रॉब्लम इज कि क्वांट के अंदर टफ कैलकुलेशन आती नहीं है, और एलआरडीआई में जो क्वेश्चंस आते हैं डीआई वाले स्पेसिफिकली, राइट, वो जनरली लॉजिक बेस्ड होते हैं. राइट, तो प्योर क्योर कैलकुलेशन वाले कुछ सेट जो आपको कम मिलेंगे, मिलते हैं, ऐसा नहीं मिलते बट कम मिलते हैं जहां पर इसकी एक्चुअल जरूरत पड़ती है. तो अगर आप देखो तो कैलकुलेटर बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं होता है. पूरे पेपर में एक बार यूज कर लिया, 2 बार यूज कर लिया, बहुत बड़ी बात है, उसके ज्यादा नहीं यूज होगा. राइट,
तो ये तो आपका 14 से 22 का बात हो गया। ये आपको मैंने आईएम्स भी लिखे हुए हैं कौन कौन किसने कंडक्ट किया था। तो लास्ट टाइम बेंगलोर ने 16 कंडक्ट किया था और इस बार कंडक्ट किया है और रिजल्ट भी काफ़ी जल्दी आ गया इस बार तो, राइट। तो वो एक अच्छी बात थी, अच्छी है, ऊपरी पता नहीं शॉकिंग है, अभी भी हम लगे पड़े हैं उसके अंदर ही। अब यहाँ पर आप देखो तो 8 में मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गए थे, राइट, 2.76, इतना तो कभी टच नहीं किया है, राइट। इस बार 2.22 चला गया वापस। वी होप कि हाँ ऐसे ही कंटिन्यू रहेगा तो नेक्स्ट ईयर और इम्प्रूव होगा, ठीक है। सो यू कैन सी हेयर नंबर ऑफ स्लॉट्स 40 है ना, 9 से लेकर। उसके पहले तो ये ऑफलाइन पेपर था, पेपर बेस्ड। सो ड्यूरेशन आप देखोगे तो यहाँ पे काफी फ्लक्चुएट करती थी। पहले 2 आवर्स का पेपर होता था, 55 × 3 क्वेश्चंस होते थे, फिर 50 हुए। इसके पहले की बात कर रहा हूँ, है ना, वो डिस्कस नहीं करेंगे अभी, बट गिविंग एन आइडिया कि क्या होता था पहले। फिर 7 में दे रिड्यूस इट टू 2.5 आवर्स, 2.5 आवर्स, देन टू 135, 135। यहाँ पर भी आते हो तो सेक्शनल टाइम लिमिट नहीं है यहाँ तक फर्स्ट 2 ईयर्स में, राइट। देन 11 में दे इंट्रोड्यूस्ड 2 सेक्शंस, ये एक थोड़ा सा डिफरेंट किया गया था यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या किया था, दैट इन दीज ईयर्स डीआई वाज मिक्स विद क्यूए एंड एलआर इज मिक्स विद वीए, वीएआरसी। सो जनरली 21 + 9 का डिस्ट्रीब्यूशन रहता था, 21 QA, 9 DI, 21 VA एंड 9 LR, विच बेसिकली 3 × 3 सेट्स, राइट। सेम फॉर LR, सेम फॉर DI। अब इसमें क्योंकि LR और DI सेपरेट हो गया था, सो इसमें अगेन DI कैलकुलेशन बेस्ड हो गई थी, ओके। 60 क्वेश्चंस ही हैं यहाँ पे भी, यहाँ पर भी 60 क्वेश्चन होते थे, 20 20 20 ईच। सो इन ईयर्स में अभी क्योंकि 2 ही सेशन ही कर रहा क्लियर करनी है, तो दो स्टूडेंट्स गेट बेनिफिट जिनका लेट्स से क्वांट अच्छा नहीं है बट DI इज ओके, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत तो मैनेज कर लेते थे। सिमिलरली VA अच्छा नहीं है तो LR में 9 क्वेश्चंस में कुछ ना कुछ कर लोगे, मतलब चांसेस बढ़ गए थे सिलेक्शन होने के। आई मीन 13 में आई रिमेम्बर आई अटेम्प्टेड 0 क्वेश्चन ऑफ VA, 9 क्वेश्चन ऑफ LR, ठीक है, एंड आई गॉट समथिंग 84 परसेंटाइल। और नो आई एम टॉकिंग अबाउट 12, यस 12 में ऐसा हुआ था, यहां पर मेरे आए थे 99.99 दैट ईयर। सो माई ओवरऑल कम्स टू 99.7, 11, 12 की बात कर रहा हूं। सो विदाउट अटेम्प्टिंग 0 क्वेश्चन ऑफ VA मेरी ये कट ऑफ क्लियर होगी कुछ आयम्स की, है ना। सो आई गॉट कॉल्स फ्रॉम मैनी आयम्स, 6 आयम्स आई थिंक कॉल आई थी मेरे को, 5 या 6। सो आई मीन देखो आयरनी है वैसी, राइट, कि VA का एक भी क्वेश्चन नहीं किया है और देन ऑल्सो यू गेट अ कॉल फ्रॉम आयम्स, नॉट फ्रॉम द ब्लैकी बट या न्यू आयम से कॉल आ गई थी। ऑलराइट, चलिए दैट वाज देयर। यहाँ पे देखो टोटल मार्क्स भी गिवन है जबकि अभी टोटल मार्क्स नहीं आते हैं, सो व्हेन यू सी द स्कोर कार्ड ऑफ कैट वहां पे टोटल मार्क्स नहीं दिखेंगे आपको। अब ये स्केलिंग का पार्ट था, देखो यहाँ पर 16 × 3 करो तो 180 मार्क्स होते हैं ना, सो 180 तो नॉर्मल मार्क्स हो गए, उसको स्केल करके ये 450 बनाते थे, ठीक है, यूजिंग स्टैटिस्टिक्स फॉर्मूलेज एंड ऑल। सो दिस वाज द हिस्ट्री ऑफ, ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ कैट, ठीक है। थोड़ी बहुत बात और में भी कर लेते हैं। क्वांट की हम स्पेसिफिक बात करेंगे इनके अंदर, तो क्वांट का पैटर्न काफ़ी वेरी किया है, ठीक है, जनरली मॉडरेट रहता है, ठीक है। देर आर सम ईयर्स जब काफ़ी टफ हो गया था, फॉर एग्जाम्पल 13 वॉज द वर्स्ट ईयर फॉर क्वांट, सबसे टफ पेपर था 13 का, मतलब काफ़ी हर स्लॉट में 2 3 क्वेश्चन ऐसे मिल गए जो काफ़ी एक्चुअली टफ लेवल के थे, है ना, कुछ कुछ तो ऐसे थे जो एग्जाम में किसी से भी सॉल्व नहीं हुए,
बट अदरवाइज अगर आप देखोगे तो 9 यहाँ पर ये इजी ईयर्स थे ये, ठीक है। 8 तक क्वांट टफ आता था, मीडियम टू टफ, है ना। 9, 10, 11 में काफी इजी हो गया था। देन अगेन 12 में थोड़ा इंक्रीज हुआ, 13 में काफी इंक्रीज हो गया, और उसके बाद 16, 14 में इजी टू मॉडरेट था, 15 सेम, एंड देन ग्रेजुअली फिर से इंक्रीज होना शुरू हुआ। तो अभी आप इन इयर्स में देखोगे सो क्वांट का लेवल काफी अच्छा मिलेगा। आई मीन ऐसा नहीं कि इजी क्वेश्चन नहीं मिलते हैं, बट या मीडियम भी मिलते हैं, टफ भी मिलते हैं, है ना। इट्स ऑल अबाउट मीडियम एंड इजी का रेशियो, वो जिस तरफ मूव करेगा अकॉर्डिंगली आपका लेवल ऑफ डिफिकल्टी फ्लक्चुएट करता है, ठीक है। अब अगर जेड की बात करें तो जेड में वी हैव 3 सेक्शंस। अब इसमें ए आर इज मिक्स विद डिसीजन मेकिंग, बट ए आर के क्वेश्चन कम होते हैं, मोस्टली इट इज डिसीजन मेकिंग, ठीक है। पहले ए आर आ जाता था, कुछ कुछ सेट सेट आ जाते थे, बट अभी मोस्टली फोकस डिसीजन मेकिंग का रहता है जेड का। सो यू कैन से कि इस पर मुझे फोकस करना होता है, ये आपका है ही डेफिनेटली, इसके अंदर कुछ फाइट नहीं है। क्यू ए एंड डी आई इसके अंदर मिक्स हो जाता है। सो जनरली आपके 3 सेट डी आई के मिल जाते हैं, बाकी क्वेश्चंस क्वांट के मिल जाते हैं। इसमें कैलकुलेशन बेस्ड डी आई भी आ जाता है, ग्राफ बेस्ड भी आता है, कुछ अजीब तरह के ग्राफ भी आए हुए हैं ओवर द ईयर स्कैटर्ड एंड ऐसे वाले की जिसके अंदर काफ़ी ही मेहनत करनी पड़ती कि समझने में कि कर क्या रहे हैं इसके अंदर। तो जेड काफ़ी डिस्ट्रीब्यूशन अकॉर्डिंगली करता है, और इसका जो क्वांट है इट इज एक्चुअली गुड। लास्ट ईयर का क्वांट टफ था, उसके पहले का मीडियम था, उसके पहले का टफ था, ये मीडियम था, ये लास्ट 4 ईयर्स का है। तो इसमें लेंदी क्वेश्चंस मिलेंगे क्वांट के अंदर, आपको 5, 5, 6, 6 लेंदी क्वेश्चंस मिल जाते हैं, ठीक है। तो आई मीन लेवल ऑफ डिफिकल्टी वाइज क्वांट स्पेसिफिक भी बात टॉक अबाउट, तो जैट इज हायर देन कैट ओवरऑल, ठीक है। नाउ यू हैव जीके ऑल्सो, तो इसमें जीके भी आता है, तो बट फर्स्ट स्टेज में उसके मार्क्स मैटर नहीं करते, तो दीज टू आर फॉर सेकेंड स्टेज एक्चुअली। एक्सेल आर आई के इंटरव्यू में आपका जीके और एसए पे फोकस करते हैं, करेक्ट। IFT अनदर इम्पोर्टेंट एग्जाम, राइट। इसमें 25 क्वेश्चन आते हैं क्वांट के, +3 -1। पहले काफी फ्लक्चुएट करता था, पहले IFT 100 नंबर का होता था, और मार्किंग स्कीम भी बड़ी अजीब होती थी। नंबर ऑफ सेक्शंस भी इसमें 4 to 6 चले जाते थे, अभी 4 से आपको 4 दिख रहे हैं यहाँ पर। तो VA और RC सेपरेट कर देते थे, LR DA सेपरेट कर देते थे, 6 क्वेश्चन मिल जाते थे। तो इन दैट केस यू टू कट ऑफ क्लियर द कट ऑफ ऑफ ऑल द 6 सेक्शंस, राइट। ऑल्दो कट ऑफ बहुत बड़ी नहीं जाती है, मतलब 3 नंबर से ऊपर तो कभी नहीं गई, दो तीन नंबर रहती है जनरली किसी भी सेक्शन की। जीके की तो 1.5 के आसपास, 1.2 मैक्सिमम चली जाती है, ठीक है। तो पहले वो 100 नंबर का आता था, अभी पिछले कुछ टाइम से 2-3 सालों से उन्होंने 300 मार्क्स का कर दिया है, 110 क्वेश्चन आते हैं। क्वांट इसका इजी टू मॉडरेट रहता है, बेसिकली वही है कि देखो वी विल फोकस ऑन कैट एंड जेट, है ना, वो प्रिपेयर हो जाएगा तो ये सब तो क्लियर वैसे भी हो जाते हैं, तो वाइट नहीं आती है इतना। ओके, देन वी हैव स्नैप, तो ये जनरली इजी रहता है, मतलब टफ क्वेश्चन इसमें मिलेंगे तो पूरे पेपर में एक मिल गया ऐसा है। तो क्वांट एंड डीआई की बात करोगे तो 20 में से एक आधा ही कुछ अच्छे लेवल का मिल जाता है, अदरवाइज मोस्टली इजी क्वेश्चन मिलते हैं इसके अंदर, क्योंकि ये 60 मिनट का क्वेश्चन है, 60 क्वेश्चन होते हैं, 60 मिनट 60 क्वेश्चन। पहले ही डिफरेंस रहता था, है ना, 120 मिनट का पेपर था, ग्रेजुअली कम कम कर गए, इन्होंने 60 कर दिया है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी रिड्यूस कर दिए। ए आर पे हमेशा फोकस रहता है इनका, तो अर्लियर इट यूज टू बी 2 मार्क्स पर क्वेश्चन फॉर ए आर एंड 1 मार्क पर क्वेश्चन फॉर अदर सेक्शंस। अभी डिफरेंस ये है कि अभी सबका 1 1 मार्क्स है, लेकिन नंबर ऑफ क्वेश्चन अभी आते हो तो एल आर के ज़्यादा है, इसमें ए आर एल आर दोनों आता है। तो अनलाइक कैट, कैट में तो आपका ए आर ही हो गया बेसिकली, एनालिटिकल रीजनिंग, इसमें एल आर का मतलब बेसिकली क्रिटिकल रीजनिंग वी आर टॉकिंग अबाउट, तो वो कोर्स ऑफ एक्शन, है ना, इस तरह के एजम्पशंस, इस तरह के क्वेश्चन भी आपको रीजनिंग में मिल जाते हैं। ओके,
चलिए, एंड एनमैच, ये तो काफी बड़ा विंडो होता है, डेफिनेटली आप 3 बार दे सकते हो। तो इसमें भी क्यूए काफी ट्रिकी हो जाता है, कई बार लेंदी होता है ना QALR। सो 52 मिनट्स आपको मिलते हैं, 36 इजी टू मॉडरेट। कभी कभी हुआ है कि पेपर टफ आ गया किसी स्लॉट में, बट जनरली इजी टू मॉडरेट रहता है ना। दैट वाज योर एग्जाम पैटर्न। चलिए दो क्वेश्चन करते हैं, एक्चुअल कैट क्वेश्चंस, दैट गिव्स एन आइडिया कि क्या बहुत मुश्किल है राइट सॉल्व करना। और ये वो वाले क्वेश्चंस हैं जो बिना लॉजिक लगाए आप कर सकते हो, है ना। चलिए, सो यू पॉज द वीडियो एंड ट्राई दिस आउट राइट, सॉल्व करके देखो उसके अंदर, एंड देन अगेन रिज्यूम द वीडियो एंड सी इफ यू आर राइट और नॉट, करेक्ट। ऑलराइट, चलिए स्टार्ट करते हैं। आई रिमेम्बर व्हेन आई गेव कैट 2008, ये क्वेश्चन वहां पर सॉल्व नहीं हुआ था, क्लिक नहीं हुआ लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में कर रहा था, लास्ट क्वेश्चन आई थिंक इट वाज देयर, है ना। तो लास्ट में तो वैसे भी टेंशन हो जाती है, वो जो व्हेन 1 मिनट बचता है ना, तो ये तो वैसे ऑफलाइन था, बट यार वो घड़ी पे नजर रहती है कभी, वो लास्ट 1 मिनट ऐसे जाता है कि बस पूछो ही मत राइट। और व्हेन आई वाज ड्राइविंग बैक, तो ये वर्बली सॉल्व कर दिया था मैंने, मतलब उस टाइम क्लिक हुआ कि एकदम से यार तो कर ही लेते, ये तो आसान था। ऑलराइट, चलिए, व्हाट इज द क्वेश्चन। द इंटीजर 1 to 40 आर रिटन ऑन ब्लैक बोर्ड, द फॉलोइंग ऑपरेशन इज देन रिपीटेड 39 टाइम्स, इन ईच ऑपरेशन एनी टू नंबर्स से ए एंड बी करंटली ऑन द ब्लैक बोर्ड आर इरेज्ड एंड अ न्यू नंबर ए प्लस बी माइनस वन इज रिटन, व्हाट इज द नंबर लेफ्ट ऑन द बोर्ड एट द एंड। 40 नंबर है, 39 टाइम्स अगर आप ये करोगे कि टू नंबर्स इरेज करके उसकी जगह रिप्लेस कर दो एक नंबर से, विच इज ए प्लस बी माइनस वन, जैसे मान लो 1 2 3 4, 4 नंबर मेरे पास है इंस्टेड ऑफ 40। तो पहले लेट से मैंने 1 + 3 उठाया और इन दोनों को इरेज करके 1 + 3 - 1 से रिप्लेस कर दिया, ठीक है, विच इज एक्चुअली इक्वल टू 3। तो अब नंबर आ गए 3, 2 एंड 4। लेट से फिर मैंने 2 और 4 उठा दिया, सो 2 एंड 4 उठा दिया तो 2 + 4 - 1 से रिप्लेस किया, विच इज एक्चुअली 6 सॉरी 5। और फिर मेरे पास ये दोनों बच गए, सो इन दोनों को इरेज करके दिस प्लस दिस -1 से रिप्लेस कर दिया, तो फाइनली एक ही नंबर बचा। तो वो नंबर क्या होगा, दैट द क्वेश्चन इज आस्किंग। अब अगर इस प्रोसेस आपको क्लियर है, इफेक्टिवली यहां पे आपने क्या किया, 1 + 3 + 2 + 4 यानी कि 1 + 2 + 3 + 4 -1 कितनी बार किया, 3 बार, क्योंकि 4 नंबर थे, तो ऑपरेशन 3 बार करोगे तो एक ही नंबर बचेगा। दैट इज वाई यहाँ पर 40 नंबर्स हैं, तो 39 टाइम्स ऑपरेशन किया, तभी आपको आपके पास एक सिंपल नंबर नंबर बचेगा। सो -3 हो गया बेसिकली द नंबर ऑफ टाइम्स यू रिपीटेड द प्रोसेस। तो यही काम यहाँ पे नहीं होगा राइट। वैसे भी सोचो, आपने 2 नंबर उठाया है ना, सपोज आप -1 नहीं करते, बाद में सोच लेते हैं, उसके बाद आप कहते हो कि 2 नंबर आपने उठाए और उनको रिप्लेस कर दिया उनके सम से, तो जब मल्टीपल टाइम्स 39 टाइम्स ये प्रोसेस करोगे तो जो नंबर बचेगा वो उन सबका सम ही तो होगा, 1 से लेकर 40 तक का सम। और हर बार अगर मैं -1 भी कर रहा हूँ, कितनी बार कर रहा हूँ, 39 टाइम्स कर रहा हूँ, तो मैं 39 टाइम्स -1 करूंगा तो वो माइनस हो जाएगा बेसिकली। सो व्हाट वी आर डूइंग इज कि इन सबका एड करना है, इफेक्टिवली क्या बचेगा आपके पास, सबका एडिशन -1 1 1 1 कितनी बार, 39 टाइम्स, दैट्स योर आंसर। तो इट 1 से लेकर n तक का सम क्या होता है, 40 n (n+1)/2, 40 × 41/2 -39, दैट्स योर आंसर 781, ठीक है। आई एम नॉट सेइंग इजी क्वेश्चन है, आई एम सेइंग कि क्या इस क्वेश्चन को करने के लिए कुछ पढ़ना पड़ा आपको, कोई लॉजिक लगाना, सॉरी कोई कॉन्सेप्ट लगाना पड़ा, नहीं है ना, नंबर सिस्टम या अलजेब्रा कुछ नहीं है, इट्स अ कॉमन सेंस बेस्ड क्वेश्चन करेक्ट। तो वो ऐसे कैट में काफी मिल जाते थे पहले, अभी भी आते हैं। सो ये 8 का तो मुझे याद था इसलिए मैंने पिक कर लिया। नेक्स्ट सेशन में भी हम ऐसे कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो लॉजिकली हम सॉल्व कर सकते हैं विदाउट यूजिंग एनी कंसेप्ट ऑफ द टॉपिक्स विच वी हैव डिस्कस्ड, करेक्ट। चलिए एक और करते हैं, आई थिंक ये क्लियर हो गया सबको, है ना, कोई फाइट नहीं है। ये भी कैट 08 का था।
शॉप स्टोर्स एक्स केजी ऑफ राइस, है ना? ट्राई तो आप कर ही लो पॉज करके एंड देन रिज्यूम अगेन. द फर्स्ट कस्टमर्स बाइज हाफ ऑफ दिस अमाउंट प्लस हाफ अ केजी ऑफ राइस. मतलब एक्स केजी का आधा पार्ट लिया और आधा केजी और लिया 500 ग्राम. सेकेंड कस्टमर बाइज हाफ ऑफ द रिमेनिंग अमाउंट प्लस हाफ अ केजी राइस. एंड थर्ड कस्टमर ऑल्सो बाइज हाफ द रिमेनिंग एंड प्लस. अच्छा, ये क्वेश्चन कैट में आया था 08 के अंदर, और आई थिंक 16 में भी आया हुआ है, 16 या 17 के अंदर. मतलब कॉन्सेप्ट रिपीट होते हैं, दैट इज वाई इट इज इंपॉर्टेंट टू डू प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, है ना? कई बार आप देखोगे, और इनफैक्ट कई बार तो ऐसा भी हुआ है कि जो क्वेश्चंस किसी और एग्जाम में आया हुआ है वो कैट में आ गया, या वाइस वर्सा. जैसे इस बार आई कैन रिमेम्बर कि कैट में एक क्वेश्चन आया था विच इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू वन ऑफ द आईएफटी क्वेश्चन द प्रीवियस ईयर, लास्ट ईयर ही शायद. ठीक है, चलिए. तो क्या हो रहा है यहां पर, एक्स के जी ऑफ राइस था, है ना? फर्स्ट कस्टमर को कितना मिला और कितना बचा, इस पर फोकस करेंगे. पहले लॉन्ग प्रोसेस से करते हैं फिर शॉर्ट पे आएंगे. तो पहले वाले को कितना मिला, एक्स का हाफ लिया उसने प्लस हाफ के जी और लिया, सो बचा कितना, एक्स बाई टू माइनस हाफ. अब सेकंड कस्टमर को इसका भी आधा मिला, सो एक्स बाई फोर माइनस 1/4, और बचा दिस माइनस दिस. अब देखो यहां पर सेकंड स्टेज में ही कैलकुलेशन बिकम्स वेरी ट्रिकी, तो ये प्रोसेस तो मुझे नहीं करनी, ये तो बहुत लंबा हो गया, है ना? ऐसे तो नहीं करने वाले हैं, तो लॉजिक से करते हैं, राइट? ऐसे तो गलती होने के चांसेस बढ़ जाएंगे डेफिनेटली. अब एक बात सोचो, वी हैव ऑप्शंस, राइट? नंबर उठा के देख लेते हैं ना, क्या दिक्कत है? 3 बार ऑपरेशन करने के बाद कोई भी राइस नहीं बचा, है ना? नो केजी ऑफ, नो राइस इज लेफ्ट इन द शॉप. सो यहां से स्टार्ट करते हैं. लेट से 2 है, मान लो 2 केजी था. सो 2 था, तो पहले कस्टमर को आपका इसका हाफ मिलेगा, यानी कि 1 प्लस आधा, और तो बचा कितना, 0.5. तो ये तो प्रॉब्लम हुई ना. अब 0 पॉइंट का हाफ करोगे तो 0.25 आएगा. तो मतलब जैसे ही आप डेसिमल में पहुंच जाओगे लेफ्ट वाले पार्ट में, तो आप, ऐसा पॉसिबल नहीं है कि राइस खत्म हो जाए सारा. बिकॉज सोचो ना कि 0.5 का फिर हाफ करोगे तो 0.25 या 0.75 आएगा बेसिकली, अकॉर्डिंगली. और उसका भी हाफ करोगे तो डेसिमल तो बढ़ता जाएगा इन टर्म्स ऑफ प्लेसेस. पहले सिंगल प्लेस पे आया, फिर डबल पे आएगा, फिर थर्ड पे आएगा. तो 0 तो कभी पॉसिबल ही नहीं है ना. कैन आई से मेरा जो नंबर है एक्स वो ऑड होना चाहिए, पहली बात तो. क्यों? जैसे मान लो एक्स 3 है, तो 3 का हाफ कितना हुआ, 1.5 प्लस आधा और, तो 2 चला गया ना, तो बचा 1. I mean, अगर आप ऑड लोगे एक्स की वैल्यू, तो हर बार आपको आधा प्लस हाफ और निकालने के बाद जो बचेगा वो इंटीजर ही होगा. ठीक है, थोड़ा बहुत लॉजिक लगा के आप सोच सकते थे कि हाँ, ये एक्स तो भाई ऑड होना चाहिए, इवन तो नहीं होगा, है ना? अब इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं. एक बार इसको इरेज कर लेता हूं मैं. तो अगर एक्स मान लो 3 था, तो पहले कस्टमर को कितना मिला, हाफ ऑफ दैट प्लस आधा और, 2 केजी मिल गया, बचा 1. तो सेकंड कस्टमर को कितना हुआ, इसका आधा 0.5 प्लस आधा और, यानी कि 1 चला गया, बचा कितना, 0. हमारा कंडीशन तो सेटिस्फाई कर रहा है, देयर इज नो लाइफ लाइफ लेफ्ट इन द शॉप. बट द प्रॉब्लम इज कि ये 3 कस्टमर के साथ होना चाहिए, है ना? और ये हमारे 2 ही कस्टमर हुए. ठीक है, तो यानी कि नंबर इससे बड़ा होना चाहिए. एक और बात ध्यान दो, पहले 3 था फिर 1 था, यूजिंग द प्रीवियस लॉजिक हमने डिस्कस किया था. हर बार जो लेफ्ट पार्ट है वो ऑड होना चाहिए ना, एवरी टाइम. ठीक है, अब 3 में सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो 5 लेके देख लेते हैं. अगर मान लो 5 होता, तो पहले वाले को मिलता 2.5 प्लस 0.5 और, यानी कि 3 मिल जाता, बचता 2. यहां बात गड़बड़ हो गई, बिकॉज एवरी टाइम आई मस्ट हैव एन ऑड नंबर लेफ्ट पार्ट, तो 5 पॉसिबल नहीं है. 7 लेके देख लेते हैं. 7 लेते हैं तो फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट को मिलता 3.5 प्लस हाफ और, 4 मिल जाता, बचता 3. सेकंड वाले को 3 का हाफ. अब इसके बाद तो यही प्रोसेस स्टार्ट नहीं हो जाएगी, तो ऑब्वियसली सेकंड को ये मिलेगा और थर्ड को ये मिलेगा.
सो कैन आई से मेरा 7 पे बात बन रही है? यस और नो? तीन कस्टमर, सॉरी, तीन 7, अगर 7 kg राइस होगा सो 3 कस्टमर्स में आप ये काम कर पाओगे। लॉजिक क्लियर हुआ? मतलब देखो, हमने अगर क्लिक नहीं भी होता तो ऑप्शंस की हेल्प ने ली है ना, इक्वेशन बनाने से बेटर तो वही था। बाकी अगर वो ऑड वाला लॉजिक नहीं भी पकड़ोगे तब भी तुमको क्लियर हो जाएगा कि हाँ, 0 बच रहा है यार, 0 नहीं बच रहा, सॉरी, तो 7 पे काम बनेगा। नाउ ये लॉजिक ऑल्सो है ना, एक लॉजिक एक्सटेंड कर लेते हैं इसको। आप देखो कि आखिरी वाले को 1 मिला, लेफ्ट वाले पार्ट पे ध्यान दो हमेशा, लास्ट में 1 लेफ्ट है, उसके पहले 3 लेफ्ट है, उसके पहले 7 लेफ्ट है ना, 1 3 7, ठीक है, इस पे भी फोकस करते हैं। अच्छा, एक और तरह से सॉल्व करते हैं इसको। अगर मैं प्रोसेस को रिवर्स कर देता, आप क्या कर रहे हो, फर्स्ट कस्टमर को आपने आधा पार्ट दिया प्लस 1/2 kg और दिया है ना, ठीक है, तो इस प्रोसेस को अगर मैं रिवर्स करूं, मतलब लेफ्ट वाले पार्ट पे आखिरी में 0 लेफ्ट है, कब, जब आप उसको कस्टमर को आधा प्लस आधा और दे सकते हो, दे चुके हो मतलब माइनस किया, तो इसमें प्लस 0.5 होना चाहिए रिवर्स प्रोसेस में। लेफ्ट पार्ट की बात कर रहे हैं, देखो लेफ्ट पार्ट में फाइनली 0 है, कब, जब आपने आधा kg 500 ग्राम राइस दिया था उसके बाद, तो अगर वो नहीं देते तो कितना होता, इतना होता, और इसके पहले हाफ ऑफ द अमाउंट दिया था, एक्स का हाफ है ना, मतलब अगर हाफ करके आ रहा है तो इसके पहले इसका डबल होना चाहिए था। कैन आई से आई स्टार्ट विद 0 और रिवर्स प्रोसेस में क्या हो जाएगा कि प्लस 0.5 करो पहले और फिर उसका डबल कर दो, फिर प्लस 0.5 करो और फिर डबल कर दो, और फिर प्लस 0.5 करो और फिर डबल कर दो। हाफ माइनस 1 का रिवर्स क्या हुआ, सॉरी, हाफ माइनस हाफ ऑफ द अमाउंट माइनस 500 ग्राम का रिवर्स क्या हुआ, प्लस 500 ग्राम और हाफ का डबल, राइट, हाफ की जगह डबल हो गया, क्लियर है? तो रिवर्स प्रोसेस क्या हुई, प्लस 0.5 एंड देन डबल, फिर प्लस 0.5, फिर देन डबल, ऐसे चलता रहेगा। तो देखो वही हो रहा है, 0 था, 0 में प्लस 0.5 किया तो डबल, ओके, 1 आ गया, 1 में 0.5 ऐड किया 1.5 उसका डबल 3, उसमें 0.5 ऐड करोगे तो 3.5 उसका डबल 7। अगर मान लो 4 कस्टमर होते तो 7 में प्लस 0.5 करते होता 7.5 और डबल करते हो जाता 15। 5 कस्टमर होते तो 15 प्लस 0.5, 15.5 का डबल 31, 31 प्लस 0.5 का डबल 63। अब मतलब लॉजिक तो हमने स्टैंड कर दिया, तो मतलब कितने भी लोग हों यू कैन डायरेक्टली गिव द आंसर नाउ, क्लियर है? और फाइनली एक और शॉर्टकट, आप इन नंबर्स को अगर आप देखो तो ये सारे 2 की पावर -1 टाइप के हैं, दिस इज 2 की पावर 6 -1, 2 की पावर 5 -1, 2 की पावर 4 -1, 2 की पावर 3 -1, 2 का स्क्वायर -1 एंड 2 की पावर 1 -1। मतलब अगर एन कस्टमर्स हैं, सो ऐसा करने के लिए आपको 2^n-1 kg ऑफ राइस चाहिए। क्लियर नाउ? ये क्यों जरूरी है सब इतना समझना, बिकॉज जैसे मैंने आपको बताया कि ये कॉन्सेप्ट रिपीट होता है, हुआ था मतलब। तो अगर देखो 08 में जिसने आपने पेपर सॉल्व किया था अगर, और वो 16 में दोबारा पेपर दे रहा है, 17 में दोबारा पेपर दे रहा है, और यही क्वेश्चन मान लो किसी और लैंग्वेज में आ गया, तो मुझे इतना सब कुछ करना ही नहीं है इसके अंदर, अब मैं तो सिंपली इस पे फोकस करूंगा एंड इट विल सेव माय टाइम। गॉट इट? चलिए, आई होप दिस इज क्लियर। ओके, सो दैट्स इट अबाउट दिस क्लास। पहली क्लास हमने किया, कुछ कुछ जानकारी ली अबाउट एग्जाम स्ट्रक्चर, कुछ कुछ क्वेश्चंस किए है ना। नेक्स्ट क्लास में भी वी विल ट्राई टू सॉल्व सम क्वेश्चंस, जिसमें हम इसी तरह के बेसिक्स क्वेश्चंस करेंगे है ना, पर वो आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा प्रिपरेशन के अंदर। एंड देन विल स्टार्ट विद द स्पेसिफिक टॉपिक्स, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, SICA, इस पे फोकस करेंगे, करेक्ट? विल ऑल्सो डू वैदिक मैथ्स, जिसमें हम शॉर्टकट्स, ट्रिक्स की बात करेंगे, करेक्ट, इन वन ऑफ द वीडियोस। ऑल राइट देन, ऑल द बेस्ट, सी यू अगेन, बाय बाय।